फिर पुलिस क्या करती है, पुलिस अपने तरीके पे आ जाती है, 3rd डिग्री। कहती अच्छा रुको, चलो ज़रा साइड में चलो। फिर उसको मार मार के या बिना मारे उतना दबाव बना के, फिल्मों में आपने देखा होगा कि एक पुलिस ऑफिसर इन्वेस्टिगेशन कर रहा है, पड़ोस के कमरे से आवाज़ें आ रही हैं, वो कुछ नहीं कर रहा। जब गया इन्वेस्टिगेशन पे तो अपने एक जूनियर को बोल के गया कि पड़ोस के कमरे से आवाज़ें आनी चाहिए बहुत तेज तेज, और बीच में आके ऐसे बोल देना जब मैं बात कर रहा हूँ। अब ऑफिसर बात कर रहा है कि भाई बता दे, कितना परेशान करेगा, बता दे। इतने में एक पुलिस वाला आता है कि सर वो 7 वाले की मौत हो गई। ये कहता है कैसे मरा? सर वो सवाल पूछे जवाब नहीं दे रहा था, जल्द मार दिया उसको, मर गया। फिर ये कह रहा है कोई बात नहीं, लाश दफना दो, किसी को बताना मत। फिर से पूछते हाँ भाई बताएगा? हाथ नहीं लगाया है, टच भी नहीं किया है। फिर इतना सुनने के बाद बड़े बड़े लोग बता देते हैं, कई तो ऐसे भी कि ना भी किया तो भी बता देते हैं कि हाँ